Hello student, welcome to history class. We have already started third chapter, that is kinship, caste and class, okay? And we have already discussed about these two important subtopic, that is kinship and caste. And in our previous class, we have already started class, okay? So let's start our new point. That is, in our previous class, we have discussed about the gender and the excess of property by the gender. Women and men ka role kya hota hai aur wo kaise property inherent karte hai, un logo ka property like kaisa hak hota hai men and women ke differences ke baare mein. Theek hai, to aaj hum padhenge varna and excess to property. Varna to pata hai ki aapko, that is varna is divided into four fold a path, that is part, that is brahmana, kshatriya, vaishyas and sudras, hai ki nahi. To aise hi like according to the varna property ko bhi kaise access, that means use kiya jata hai. Like let's discuss, okay. Aaj pehle humne padha tha gender, abhi padhenge isi like property ko kaise varna mein divide, varna mein bhi use kaise kiya jata tha aur access, okay. So according to the Brahminical text, another criterion apart from gender for regulating access to wealth was varna. As we saw earlier, the only occupation prescribed for Shudras was servitude, while the variety of occupation were listed for men of the first three varnas. If these provisions were actually implemented, the filthiest man would have been the Brahmanas and the Kshatriyas. That this corresponded to some extent with social realities is evident from descriptions of priests and kings in other textual traditions. Kings are almost invariably to be rich, though they are like invariably depicted as wealthy, priests are also generally shown to be rich, though there are occasional depictions of poor brahmanas. So according to this paragraph, yahan pe kya likha hai ki jaise like brahminical texts wagaire mein likha hai ki like जेंडर वुमेन और मेन को प्रॉपर्टी कैसे मिलना चाहिए और उन लोगों का लाइक फ्रीडम प्रॉपर्टी में कैसा होना चाहिए, हमने ऑलरेडी पढ़ा. ऐसे ही वर्ण के ऊपर भी कुछ रेस्ट्रिक्शन नॉर्म्स थे. अकॉर्डिंग टू द लाइक ब्राह्मिनिकल टेक्स्ट, वर्ण का भी क्या था कि फर्स्ट इज वर्ण का जो थ्री वर्णस थे, ब्राह्मणस, क्षत्रियस एंड वर्णस, उसको क्या करेंगे, शूद्रस क्या करेंगे, उसको सर्व करेंगे. दैट मीन्स शूद्र का काम है इन तीनों वर्ण को क्या करना, सर्व करना, ओके. और दूसरा जो लाइक वर्ण था उनका काम क्या था, लाइक स्पेशली मेन का काम था, वराइटीज ऑफ काम थे, जैसे ब्राह्मणस का काम था वेदा पढ़ना, है कि वेदा पढ़वाना, रिचुअल्स वगैरह परफॉर्म करना, लाइक गिफ्ट्स वगैरह रिसीव करना. जैसे क्षत्रियस का काम होता था स्पेशली रॉयल काम होता था, लेकिन किंगडम फॉर्मेशन करना, लाइक रूल्स एंड रेगुलेशन को इम्प्लीमेंट करना, ठीक है, ऐसा वाला काम होता था. और वर्ण लाइक वेदास पढ़ना, ठीक है. और लाइक वर्षियस का काम होता है एग्रीकल्चर करना, कल्टीवेशन करना, मर्चेंट्स लाइक ट्रेड एंड कॉमर्स में इन्वॉल्व होना, है कि नहीं, बहुत ज़्यादा काम थे. तो ये वाला वर्ड अकॉर्डिंग टू द वर्ड लाइक नॉर्म्स एंड रूल्स जो धर्मशास्त्र में थे, इसके हिसाब से सोसाइटी क्या था चल रहा होता, तो सोसाइटी में सबसे वेल्दियस कौन होना चाहिए, ब्राह्मणस और क्षत्रियस होना चाहिए. वहाँ पे क्या होता, बहुत ज़्यादा इविडेंसेस कॉरस्पॉन्डिंग, बहुत ज़्यादा सिमिलरिटीज जो बोल रहे वो भी मिला था सोसाइटी में, ठीक है. लाइक बहुत प्रीस्ट, ठीक है, पंडित वगैरह, ब्राह्मणस वगैरह बहुत ज़्यादा रिच भी मिले थे, ओके, लाइक बहुत ज़्यादा रिच भी. पर यहाँ पे ऐसा लाइक ओकेजनली वहाँ पे बहुत ज़्यादा लाइक ऐसे इविडेंसेस भी मिले हैं कि जहाँ पे बहुत पुअर ब्राह्मणस भी था. दैट मीन्स सोसाइटी में सब रूल्स रेगुलेशन अकॉर्डिंग टू द ब्राह्मिनिकल टेक्स ही चल रहा होता, तो सोसाइटी में ब्राह्मणा और लाइक क्षत्रियस तो सबसे रिच होते और वेल्दी होते. पर वहाँ पे प्रॉपर ब्राह्मणा का भी मेंशन, दैट मीन्स वॉट एवर हैज मेंशन इन द ब्राह्मिनिकल टेक्स दैट वॉज नॉट प्रॉपरली फॉलोड बाई द सोसाइटी ड्यूरिंग द पीरियड, ये प्रूव होता है, ओके. सो आई रीड नेक्स्ट वन. एट अनदर लेवल इवन द ब्राह्मणस Brahminical view of society was codified in the Dharma Shastras and Dharma Sutras. Other traditions developed critique of the Varna order. Some of the best known of this were developed within early Buddhism around 6th century BCE onwards. See chapter 4.
The Buddhists recognized that there were differences in society but did not regard it this as natural or inflexible. They are rejected the idea of claims to status on the basis of birth. So लाइक 600 लाइक 500 क्या हुआ बेसिक में धर्मशास्त्र धर्मसूत्र का क्या हुआ कंपोजिशन हुआ और इस कंपोजिशन के अनुसार ब्राह्मिनिकल व्यू में क्या था कि लाइक सोसाइटी में क्या होना चाहिए वर्ण सिस्टम है ये तो क्या है लाइक इट वाज अ ऑर्डर इट इज़ अ डिवाइन ऑर्डर सो इस डिवाइन ऑर्डर में ब्राह्मण सबसे हेड आता है उसके बाद क्षत्रियस वैश्यस और शूद्रस आते हैं कि नहीं और अपार्ट फ्रॉम दैट वह जाति बाहर के लोग है कि नहीं तो वहाँ पे अनटचेबल्स भी है तो इसी चीज़ को क्या किया था सबसे पहले अपोज करने वाला कौन था बुद्धिज्म बुद्धिज्म कब स्टार्ट हुआ था बोले से बुद्धिज्म वॉज स्टार्टेड इन द सब कंटिनेंट ड्यूरिंग द 6th century BCE ठीक है 6th century BCE में क्या हुआ था बुद्धिज्म स्टार्ट हुआ था जब वहाँ पे महाजना पदास वगैरह का इमर्जेंस हुआ था वहाँ पे बुद्धिज्म का भी क्या हुआ था इमर्जेंस हुआ था डोंट फॉरगेट दिस दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट सो पहले लाइक ब्राह्मिनिकल व्यू को अपोज करने वाला कौन था बुद्धिस्ट थे बुद्धिस्ट स्पेशली वहाँ पे एविडेंसेस वगैरह मिला था सो अकॉर्डिंग टू द बुद्धिस्ट ओके वहाँ पे क्या था सोशल डिफरेंसेस थे दैट मीन्स स्पेशल सोशल डिफरेंसेस तो होता है पर ये जो सोशल डिफरेंसेस सोसाइटी में है वो नेचुरल वो क्या बोलते हैं वो एक्सेप्ट कर रहे थे कि सोशल डिफरेंसेस है पर वो सोशल डिफरेंसेस नेचुरल नहीं है और इनफ्लेक्सिबल दीज आर नॉट लाइक नेचुरल एंड इनफ्लेक्सिबल ठीक है ये क्या है कि ये लाइक नेचुरली बन के नहीं आया ये मैन मेड है ये बना ये क्या है इंसान ने बनाया है और इसको करेक्शन नहीं किया जा सकता है वो भी नहीं बोल सकते ये करेक्शन कर सकते किसने बोला बुद्धिज्म ने बोला बुद्धिस्ट ने बोला ठीक है सो उन लोगों ने क्या है ये आइडिया जो वर्ण सिस्टम जो इम्प्लीमेंट किसने किया था ब्राह्मण ने किया था उन लोगों ने सरासर क्या कर दिया इसको रिजेक्ट कर दिया कि किसी भी आदमी का पहचान उसके बर्थ से नहीं होता है अकॉर्डिंग टू देम लाइक मैं शूद्र हूँ तो मैं कुछ नहीं अप्रूव लाइक अचीवमेंट नहीं कर सकते इट्स नॉट लाइक दैट इफ आई एम अ शूद्र आई कैन लाइक अचीव समथिंग गुड इन माय लाइफ आई कैन बी सक्सेसफुल एंड आई कैन अचीव लाइक मेनी थिंग्स इन माय लाइफ इट इज़ नॉट डिपेंडेंट ऑन माय बर्थ इस किसका बोलना था ये बुद्धिस्ट का बोलना था और ये डिवाइन यूनिवर्सल ट्रूथ भी नहीं था इट इज़ अ मैन मेड अकॉर्डिंग टू द बुद्धिस्ट ओके सो अभी इसी चीज़ को प्रूफ करने के लिए मैं एक सोर्स पढ़ने जा रही हूँ राइट सो इट इज़ द यू कैन सी द दिस इज़ अ वेल्थी शूद्र सो ये सोर्स एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट से ठीक है जिसका नाम था माजिमा निकाया जो पाली में लिखा गया था उसमें उससे निकाला गया था हमको समझाने के लिए ठीक है सो एक बार एक राजा ठीक है उस राजा का नाम था अवंती पुत्र और दूसरा आदमी का नाम था कंचना जो बुद्ध का क्या था डिसाइपल था भक्त था डिसाइपल का मतलब सिंपल भक्त था तो उन दोनों के बीच के लाइक वर्ण के बारे में उन दोनों के बीच क्या हो रहा है एक लाइक डिस्कशन हो रहा है हेल्दी डिस्कशन सो अवंती पुत्र ने कंचना को पूछा ठीक है सो बोलते हैं कि ब्राह्मणा क्या बोलते हैं कि हम लोग तो बेस्ट है सोसाइटी में और जो भी दूसरा आता है वर्ण वो क्या है लोअर लो है हमसे छोटे है उन लोगों का हम लोगों का तो कलर देखो स्किन का बहुत क्या है सुंदर है हम गोरे है ठीक है हम गोरे है हम चिट्टे हमारा नाक देखो हमारा आईज देखो बहुत सुंदर है वेरस दूसरे जाति के लोग देखो बहुत क्या है गंदे है दैट मीन्स भगवान ने इन लोगों को बहुत इम्प्योर बनाया है वेराज हमको इतना सुंदर बनाया है तो हम क्या है प्योर है मैंने बोला था कि ब्राह्मणा दूसरे लोग को क्या बोलते थे पल्यूशन बोलते थे इतना भी बोलते थे अपने आप को क्या वो बोलते थे वो लोग क्या बोलते थे ब्रह्म के हम सर से क्या है हमारा उत्पत्ति हुआ है वो लोग क्लेम करते थे हम तो ब्रह्म के क्या है संतान है बेटे है हम तो ब्रह्म के क्या है लाइक वंश से बोलते हैं हेयर्स टू ब्रह्म इसका मतलब होता है और ब्रह्म ने हमको बनाया है जन्म भी हमने ब्रह्म से लिया है सो हम तो भगवान के क्या है पुत्र है दे यूज टू क्लेम सो कंच लाइक अवंती पुत्र ने ऐसे बोल के कंचना को क्वेश्चन पूछा कि आपका इसमें क्या बोलना है ये वर्ण सिस्टम में जो ब्राह्मणा क्या क्या क्लेम करे तो उसके बाद कंचना जो बुद्ध का डिसाइपल था उसने रिप्लाई दिया ठीक है सपोज एक शूद्र जो अनु लाइक वर्ण सिस्टम के सिस्टम अनुसार क्या होना चाहिए एक बहुत गरीब वाला जो
थ्री वर्णस को क्या करते, सर्व करते। पर एक शूद्र जो बहुत वेल्दी है, वेल्दी का मतलब होता है रिच, है कि नहीं, रिच होता तो लाइक दूसरे शूद्रस या क्षत्रियस या ब्राह्मण उसके साथ अच्छे से बोलते। उसने क्या किया, अवंती पुत्र को क्या किया, क्वेश्चन पूछा कि एक शूद्र वो रिच होता, ठीक है, तो दूसरे शूद्र या वैश्य या ब्राह्मण या क्षत्रिय उसके साथ बहुत अच्छे से बोलते या नहीं। कंचन ने अवंती पुत्र को दूसरा क्वेश्चन पूछ दिया, तो अवंती पुत्र ने बोला कि यदि एक शूद्र बहुत रिच है, उसके बाद बहुत ज़्यादा गोल्ड सिल्वर है, एग्रीकल्चरल फील्ड बहुत ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली वो क्या करेगा, दूसरे शूद्र को अपना क्या बनाएगा, सर्वेंट बनाएगा। वो आराम से रहता, वो लेट से उठता, जो भी काम है वो दूसरा सर्वेंट कर लेता, या वो क्या करेगा उससे लाइक वो उससे थोड़ा कम गरीब क्षत्रिय या ब्राह्मण का अपना क्या करता, नौकर रखता, ओके, ऑबिडियंट सर्वेंट रखता, वैसे वैश्य लाइक क्षत्रिय या ब्राह्मण को अपना नौकर रखता। तो इस अवंती पुत्र ने ये आंसर दिया, तो कंचन ने क्या किया, कंचन ने बोला सो दिस बींग सो आर नॉट दिस फोर वर्णस एग्जैक्टली द सेम। तो आपको नहीं लगता है कि ये वर्ण सब एक ही है, ये वर्ण जो भी चार वर्ण आ रहे, आप लोगों को नहीं लगता है कि इन लोगों का सभी का नेचर ऐसा ही है कि पहले ब्राह्मण और लाइक क्षत्रिय के पास बहुत पैसा है तो दूसरे लाइक दूसरे को क्या करते, डोमिनेट, वैश्य को शूद्र को बहुत डोमिनेट करते, लाइक सर लाइक सर्वेंट बना के रखते। पर एक ही वही शूद्र के पास बहुत ज़्यादा पैसा जब आ जाता है तो वही दूसरे ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य को क्या बनाते, नौकर बनाते, काम करवाते हैं, डोमिनेट करते, एक्सप्लोइट करते। तो देखिए इन दोनों में डिफ्रेंसेस क्या आया, डिफरेंसेस था कि एक के पास पैसा और एक के पास पैसा नहीं है, तो वहाँ पे ह्यूमन नेचर को चेंज करने का भी एक क्या है रीज़न, मेन रीज़न पावर है, पैसा है। तो कंचना का बोलना ये था, तो सभी वर्ण क्या है, सेम है, उन लोगों का नेचर भी सेम होता है। तो अवंती पुत्र ने क्या किया, अवंती पुत्र कंसिडर दैट देयर वॉज नो डिफरेंसेस अमंग द फोर वर्णस ऑन दिस अकाउंट। तो ये बात सुनकर अवंती पुत्र ने क्या बोला कि हाँ हाँ महाराज, ऐसा ही बोला हुआ कि हाँ यहाँ पे तो कोई सोशल डिफरेंसेस नहीं है, सभी वर्णस उन लोगों का नेचर एक ही है, जब तक उन लोगों के पास पावर है, पैसा है, तो वो दूसरे को क्या करते करेंगे, डोमिनेट करेंगे ही करेंगे, विराज इट विराज वो शूद्र ही क्यों ना हो, जब उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा आएगा तो नेचुरली उसका नेचर चेंज हो जाएगा। तो ये कंचना का लाइक एक्सप्लेन करने का तरीका ये था। तो आई होप आप लोगों को ये वर्ण एंड द एक्सेस टू प्रॉपर्टी थोड़ा बहुत समझ आया होगा। तो हम आज क्लास इतना ही करेंगे, थैंक यू वेरी मच, एंड इफ़ यू हैव एनी कन्फ्यूजन और डाउट प्लीज़ लाइक पुट योर कमेंट लाइक क्वेश्चन ऑन द कमेंट बॉक्स। थैंक यू वेरी मच एंड हैव अ वेरी वेरी नाइस डे।